हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। आप देख रहे हैं हेल्थ विद डाइटिशियन चिंतन। और हमने जो सीरीज स्टार्ट की थी किचन इंग्रेडिएंट से रेमेडीज़ की, तो ये हमारा फोर्थ वीडियो है जो कि कोल्ड एंड कफ के बारे में। इसके पहले हमने एसिडिटी, ब्लोटिंग और लो एनर्जी के बारे में बात की। कोल्ड एंड कफ में आप क्या कर सकते हैं, अजवाइन और गुड़ इसका बेस्ट कॉम्बिनेशन है। आइए जानते हैं कैसे। अजवाइन में कंपाउंड्स होते हैं थाइमोल नाम के। सो ये थाइमोल जो है म्यूकस प्रोडक्शन को कम करता है, कफ कंजेशन को क्लियर करता है। और जैगरी गुड़ में हमें पता ही है वो इट्स अ रिच इन आयरन एंड एंटीऑक्सीडेंट्स जो कि थ्रोट को सूद भी करता है। सो अगली बार अगर आपको कोल्ड एंड कफ हो, आप 1 चम्मच रोस्टेड अजवाइन और आधी चम्मच गुड़ जो है उसके साथ में खाइए। आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, सोर थ्रोट से सूदनेस होगी। थैंक यू सो मच।